दोस्तों अपने पास क्लास डी का जो बोर्ड आया था, मैंने बोला था कि मैं वो इसकी साउंड टेस्ट कराऊंगा आपको। ठीक है, बोर्ड काफ़ी रखे हैं मेरे पास, 5 पीस है। ये आज मैं इसको कोरे करा रहा हूँ, तो आपको इसकी आवाज़ चेक करा देता हूँ। ठीक है, तो आवाज़ इसकी सुन सकते हो आप। काफ़ी अच्छी साउंड है, जिस भाई को चाहिए ऑर्डर कर सकता है 10 दिन के बाद में। ठीक है, अभी पीसी भी ख़त्म हो चुकी है मेरे पास।